क्या आपको पता है भारत की पहली ट्रेन 1853 में चली थी और उसमें कुल 400 लोग बैठे थे। 16 अप्रैल 1853 को दोपहर के 3:30 बजे मुंबई के बोरीबंदर स्टेशन से पहली पैसेंजर ट्रेन ठाणे के लिए रवाना हुई। 34 किलोमीटर का यह सफर सिर्फ 57 मिनट में पूरा हुआ। इस ट्रेन में 3 इंजन थे, सुल्तान, सिंध और साहिब, और 14 डब्बे थे। इनमें लगभग 400 लोग बैठे थे। उस समय टिकट की प्राइस थी फर्स्ट क्लास के लिए 3 रुपीज, सेकंड क्लास के लिए 2 रुपए और थर्ड क्लास के लिए 1 रुपया।